हेलो फ्रेंड्स, मैं अर्बन कंपनी से एसी एक्सपर्ट इसरार आपके साथ एक बार फिर से नई वीडियो में लेके आया हूँ। मैंने अर्बन कंपनी का एक डीप क्लीन वाला फॉर्म मारा है। फॉर्म मारने के बाद मैंने इसे दो मिनट के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद हमने इंडोर को अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि हम नोज़ल किस तरीके से सेट करके ब्लोअर को हम क्लीन कर और अब हम सकते देखिए हैं। आप और लास्ट इसकी लेवल देख खास सकते बात हो। है कि जैकेट ये इतना देखिए। बढ़िया से लगा है कि कोई चीज़ पानी नीचे आ ही नहीं रहा है। उसके बाद हमने आउटडोर को अच्छे तरीके से धो लिया है और इसके बाद में हमने कपड़े से साफ़ करेंगे। और हमने इसके कंपोनेंट्स को अच्छे से ढक दिया है, पहले ही अंदर ऊपर से कवर लगा दिया है। और इसी तरीके से मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए।